तो गाइस आज की वीडियो में बात करेंगे वीवो के Y20G फोन के बारे में। हाँ जी गाइस, अगर आप भी यूज करते हो वीवो Y20G फोन तो गाइस अपने फोन में जो कि कीबोर्ड का साउंड गाइस कैसे ऑन करेंगे। अगर आप भी चाहते हो अपने फोन में जो कि कीबोर्ड का साउंड ऑन करना वीवो Y20G फोन में तो गाइस आप यहाँ से कर सकते हो। अपने वीवो Y20G फोन में कीबोर्ड का साउंड ऑन एंड गाइस यहाँ से कोई भी कीबोर्ड टैप करोगे आपका जो कि कीबोर्ड का साउंड यहाँ से ऑन रहेगा। तो हम जो बताएंगे अपने फोन की सेटिंग बताएंगे। यहाँ का सेटिंग है बिल्कुल अपने वीवो Y20G फोन में जो कि कीबोर्ड का साउंड यहाँ से ऑन कर सकते हो। साउंड को ऑन करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन आपको डाउनलोड नहीं करना। एंड गाइस हम यहाँ से अपने वीवो Y20G के फोन की जो कि सेटिंग्स ही बताएंगे। यहाँ से कीबोर्ड साउंड को गाइस कैसे ऑन करना है। गाइस तो वीडियो को स्किप ना करना। एंड गाइस वीडियो को लाइक कर लेना है। तो गाइस हम चलते हैं कंटिन्यू वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपने वीवो Y20G फोन में कीबोर्ड का साउंड ऑन करके दिखाते हैं आपको देखिए यहाँ साइड में हमारा फोन दिखेगा। एंड गाइस देखिए आपको इसके लिए करना क्या, जैसे कि आप फेसबुक इंस्टाग्राम कहीं से भी अगर अपने फोन में मैसेज को टैप करते हो तो वहां पे जाना है। जैसे देखिए यहाँ पे हम व्हाट्सएप में अपने फिलहाल आ गए, व्हाट्सएप में आ गए। उसके बाद यहाँ पे कुछ आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। एंड गाइस आपको देखिए पहले यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टैप ए मैसेज। यहाँ पे टैपिंग वाला जो ऑप्शन आ गया, आप यहाँ से कोई भी चीज टैप कर सकते हो। आपको यहाँ एक फीचर और आ रहा होगा, यहाँ देखिए बीच वाले में, तो यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक यहाँ आपको 7 ऑप्शन मिलेंगे, जो कि यहाँ पे 7 ऑप्शन मिलेंगे। आपको यहाँ पे जाना कहाँ पे, अपने फोन की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाओगे, सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा लुक एंड फील। तो लुक एंड फील पे आपको क्लिक करना है। लुक एंड फील, तो लुक एंड फील पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे मिलेगा कीबोर्ड साउंड, जो कि यहाँ पे वॉल्यूम अभी हमारे फिलहाल फोन में म्यूट है। यहाँ देखिए म्यूट का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, तो यहाँ देखिए म्यूट है। हम अपने फोन में जो कि कीबोर्ड का वॉल्यूम ऑन करके दिखाते हैं। एंड कुछ टैप करके भी आपको दिखाएंगे अपने वीवो Y20G फोन में जो कि कीबोर्ड का साउंड हमारा ऑन है या ऑफ है। तो यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे सिस्टम पे जैसे ट्रिक लगाओगे गाइस, ये आपको फोन में जो कि साउंड ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे ट्रिक नहीं लगाना, साउंड को पहले पूरा फुल कर देना है। फुल करने के बाद आपको यहाँ पे तब ट्रिक लगाना, ओके कर देना है। ओके कर दिया और यहाँ से देखिए हम बैक आते हैं। हम देखिए यहाँ से फिलहाल बैक आ चुके हैं। एंड गाइस यहाँ कोई चीज टैप करते हैं तो यहाँ पे देखिए फिलहाल हमारे फोन में जो कि कीबोर्ड का साउंड यहाँ से ऑन हो गया है। आपको शायद गाइस सुनाता नहीं होगा क्योंकि हमारे फोन में स्क्रीन दिख रही है यहाँ पे। अगर आप ऐसे करोगे बिल्कुल अपने वीवो Y20G फोन में कीबोर्ड का साउंड यहाँ से ऑन कर सकते हो। तो यहाँ देखिए हमारे फोन में फिलहाल हम टाइपिंग कर रहे हैं और गाइस यहाँ कीबोर्ड का साउंड हमारे फोन में ऑन है। तो गाइस ये वीवो Y20G फोन जो कि कीबोर्ड साउंड की सेटिंग, तो गाइस आप ऐसे सेटिंग को ऑन करके गाइस अपने फोन में यूज कर सकते हैं। गाइस तो उम्मीद है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक एंड गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। गाइस हमारे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा, साथ में वहां से हमको फॉलो कर लीजिएगा। तो गाइस मिलते हैं फिर किसी दिन नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।